जैसे ही टी-रेक्स मूवी में दहाड़ मारता है तो उसकी आवाज हमें कुछ ऐसे बताई जाती है, तो एकदम तबाही तोड़फोड़ घुसैल राक्षस जैसी। पर असल में रियलिटी तो कुछ और ही है, क्योंकि आज की टेक्नोलॉजी की मदद से साइंटिस्ट ने ये पता कर लिए हैं कि असली टी-रेक्स की आवाज कैसी थी। और सच कहूँ तो उनकी असली आवाज मूवीज में दिखाई गई आवाज से भी खतरनाक है।